Wait, wait, wait. Baba, wait. Baba, wait. Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to गाइस ये हमारे पास पूरा पपी पैकेज आ गया है। हमारी जो डॉग की ब्रीडर है उन्होंने सारी इन्फॉर्मेशन हमें दी है। हमें डॉग को क्या खिलाना है, कैसे ट्रीट करना है, किस एरिया में रखना है, पॉटी ट्रेनिंग के टिप्स, सब कुछ। और कौन सा शैम्पू लगना है, कौन सा फूड, कैसा बाउल यूज़ करना है, काफ़ी डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन दी है। तो अभी रवि डॉग के लिए आई थिंक क्रेट देख रहा है, क्योंकि हमें बिल्कुल भी आइडिया नहीं है कि क्या चीज़ हमें लानी है डॉग के लिए, क्या नहीं। तो ये अभी हम कॉस्को की साइट पे देख रहे हैं। ये है 91.4 सेंटीमीटर। ये हमारा भैया अमेज़ॉन से 3 आइटम आ गए ना इसमें आई थिंक। एक ही बार में भेज दिया मैंने, लेकिन अच्छी जल्दी भेज दिया ना, एक ही दिन में। टाइम का कुछ तो फायदा है। बब्बा के पापा जी कर रहे हैं इनॉग्रेशन। कैसा फील हो रहा है तुमको? बहुत ही बढ़िया जी, बहुत ही भांडे आ गए। बच्चे के भांडे आ गए हैं। पर बच्चा तो छोटा होगा, ये तो बहुत बड़े अरे भांडे ये लग है रहे हैं ना, ये स्टेबल करने के लिए ताकि हिले ना। तो अच्छा, ये इसमें क्या रबड़ है? रबड़ है ना। तो ये अमेज़ॉन बेसिक के खुद के हैं जो ऑफर करते हैं प्रोडक्ट। वो मतलब मैक्सिमम जितने मैंने मंगवाए हैं वैसे आज तक ठीक ही निकले हैं। पानी के लिए, खाने के लिए, तो जो खाने के लिए उसमें डालो, थोड़ा सा पानी डालो तो साफ़ कर ही सकते। एनर्जी बहुत ज़्यादा है, किसी ने किसी तरीके how I से। like ये क्या rearranged करता it है to अभी my आजकल own हम इस domain. डॉग Yeah, को I पजामा got पकड़ what के it बैठ takes. जाए। Made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight. ये है इसका बेड। कल पूरा गीला था, आज कुछ नहीं है। पूरा बेड इसका गीला था कल, क्योंकि इसने थोड़ा सा सुसु कर दिया था। हल्का सा सुसु किया हुआ है। हाँ, बिल्कुल इतना सा पी सा। आज का दिन है मंडे और हम आज बहुत खुश हैं क्योंकि बाबा नहीं उठा। हमारे उठने से पहले वो नहीं रोया। हम उठे, हमारा अलार्म बजा और हम सोच रहे थे इसे उठाएं कि नहीं। फिर हमने सोचा रूटीन ठीक करना है और हाँ, अगर हम चाहते हैं कि ये बेड में सुसु ना करे तो उठ जाते हैं। हम उठे, ये बड़ा ही प्यार से इज्जत से बैठा हुआ था और उठा, खुश था। इसको रवि लेके गए और इसने सुसु कर लिया। All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. इसको अभी थोड़ी देर ना आधा घंटा खिलाना है, खेल कूद चलेगा इसका। आज यहाँ आया है गंदे वाला स्टॉर्म और बुरी हालत है गाइस। मुझे पता नहीं, हो गया, दिख ही नहीं रहा कुछ। हाँ वीडियो में सड़क गायब है पूरी। नहीं, वीडियो में वो जो वो सामने मुझे गंदी हवाएं दिख रही हैं, इसमें आ नहीं रही हैं गाइस। मैं आपको दिखाती हूँ, उनको कैप पहन लेती हूँ, इससे पहले मैं बीमार पड़ जाऊँ। जल्दी। ये देखो जी, अरे भाई मुंह पे आ रही है। कैसा तूफान है ये? अच्छा बड़ा तूफान है। इधर से देख सकते, खिड़की से देख। ये देखो जी, इतना ऊंचा स्नोफॉल हुआ है। चाणक्य नीति पढ़नी आज आपको सुबह सुबह। पापा की बुक लेके आया है ये। सुबह सुबह नहीं पढ़ेंगे, थोड़ी देर में पढ़ते हैं। ले गंदा बच्चा, ले। गुड बॉय, गुड बॉय, गुड बॉय, गुड बॉय, गुड बॉय। सारी पढ़ाई आज नहीं करनी है भाई, 3 किताबें ऑलरेडी पढ़ ली आपने, छोड़ दो। डाल देते हैं। I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. Baba, Baba, let's go. Baba. Sit. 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 Baba, sit. Sit. Wait. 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 Baba, wait. Baba, wait. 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 Have it. Good boy. I'll never cap in space. I won't stop till I hear him say.
हुआ है, तूफान ही आए जा रहे हैं। देखो तो सही, वो देखो, वो सामने देखो, इधर दिखाओ, वो देखो सामने टिला बना हुआ है फेंस के पास। अरे सामने देख ना, बिल्डिंग ढक गई, आधी आधी दीवार उसकी ढक गई है, देख सामने। ओए होए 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 होए। 6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right. Wait, go this way, wait. वही इतना बड़ा टेला बना है, देखो फेंस के पास देखना, पता नहीं क्या हो गया है। Damn, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, यहाँ पे आधी फेंस लिटरली ढक गई है स्नो से। क्रेजी आया है बाहर जाके, मुझे लगता है हमें अपना HVAC देखना पड़ेगा, इसका क्या स्टेटस है। आई होप कोई पाइप ब्लॉक ना हो रहा हो। वो किसी को मिस नहीं कर रहा है, वो अपने में मस्त है। उसको हो सकता है ना, वो अपनी फैमिली को मिस कर, हो सकता है ना, लेकिन उसको जीवन में कुछ नहीं चाहिए, उसको सिर्फ फन चाहिए, वो उसका मिल रहा है, उसको मैं खिला रही हूँ। नहीं, मैं देख रही हूँ, तुम उसको अपनी ऐसे वो खुशबू दे दे के उसको वो बना रहे हो अपना गुलाम। वो मुझे नहीं पता तुम्हारी साजिश क्या है, जस्ट बिकॉज तुम मुझे कंट्रोल नहीं कर पाए, सिर्फ ये रीजन है। या अभी बज रहे हैं शाम के 6:30 और बहुत ही मुश्किल से ये बच्चा सोया है। इसने पूरे दिन मेरे दम पी लिए, रवि की दी कॉल्स कंटिन्यूसली, और अब एक जना देखेगा इसको, तो मैं देख रही थी। हम आज इसने बहुत ही हमें टफ़ टाइम दिया है, स्पेशली पॉटी करने के लिए, क्योंकि बाहर है स्नो स्टॉर्म, और जब भी हम इसको लेके जा रहे हैं, जो इसका स्पॉट होना है हमने गैराज में, तो बाहर से स्टॉर्म की आवाज़ें आ रही हैं, तो ये खड़ा ही नहीं हो रहा है वहाँ पे। तो फिर इसे बैकयार्ड में लेके गए पूरा, और वहाँ पे खुश था, ऐसा कूदा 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 और कर दी पॉटी। मैं दिखाती हूँ आपको अभी इसकी क्या हालात है। हो गया जहाँ मौका लगा। अभी ये इतना थक गया है कि मतलब रवि के चरणों में दास बन के सो गया। करके देखते हैं, बड़ा सो गया। बहुत बहुत मतलब आज इसने ऐसे स्ट्रॉ लगा के खून पिया है मेरा। नानी नानी बेबी तू वो कर रही है, देखो टॉय दे रही है ना, देखा ना, मैं ड्रॉप इट सिखा रही। ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes. तो भाई बाबा ने कर रखा बुरा हाल, ठीक है, सांस लेने का तक का टाइम नहीं है, तो क्विक डिनर करने की कोशिश कर रहे हैं बाहर। अभी वो उसको लेके गई है, अभी पी करने गया है, देखते हैं कितनी जल्दी वापस आते हैं। तो अभी के लिए क्विक डिनर में ये अनियंस और टमाटो डाला है एयर फ्रायर में, ये हो जाएगा। मीनवाइल कोशिश करते हैं थोड़ा टोफू डालने की, थोड़े कैंड बीन्स हैं, तो सबको मिक्स एंड मैच करके कुछ बनाने की कोशिश करते हैं। तो और कोई चारा नहीं खैर अभी। Shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed, all the squad here to play. Go potty.
Go potty. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push